सर, क्रेन आ गई। कॉलम खड़ा करते हैं। कॉलम बाद में, पहले देखते हैं फाउंडेशन सच में रेडी है या नहीं। ये देखा? सर सिर्फ थोड़ा सा टेढ़ा है। कंस्ट्रक्शन में थोड़ा सा नाम की कोई चीज नहीं होती। अगर बोल्ट सही पोजीशन में नहीं होगा तो कलम कभी सही पोजीशन में नहीं आएगा। सर अब समझ आया। स्ट्रॉन्ग कंस्ट्रक्शन कंक्रीट से नहीं, प्लानिंग और प्रेसिजन से शुरू होता है। एक सही बोल्ट पूरे स्ट्रक्चर की डायरेक्शन बदल देता है। सर, एक बार में परफेक्ट फिट। परफेक्ट फाउंडेशन की पहचान होती है। लोग ऊपर देखकर बिल्डिंग की तारीफ करते हैं, इंजीनियर नीचे देखकर मुस्कुराता है, क्योंकि उसे पता होता है मजबूत इमाल की शुरुआत एक सही फाउंडेशन बोल्ट से होती है। Sakariya Industries L-type foundation bolt, precision that holds every structure together.